ने भी इतना प्यार नहीं देखा। बाबा बीवी ने मनाया तुझे, माँ कसम कितना खुश हो गया बाबा, कितना राजी हो गया भोले। अब इसकी गाड़ी चलेगी बाबा। नहीं, कोई भी ऐसे दो भगत नहीं है जो तेरा सवाल पूरा कर देंगे, जिसको शनिवार के दिन अच्छा काम बनेगा। अरे बाले जी कहाँ जा रहे हो? अरे बाले जी ताली बजाओ। दीदी है, अरे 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 हट हट। बाले जी से परेशान हो गई, आज बच्चे के नाम से हाथ लगाया है और आप भाग रही हैं। नहीं है तो मना कर दो दीदी, ये भगत है। बाबा हट जा, हट। वो क्या देगा कि जिसने भागना सीखा है, वो देगा जिसको राम ने दिया है। अरे यार छोड़, लेट रिंग भी लोगों की। ताली बजा यार, गाड़ी चल रही है। अरे गाड़ी कैसे चलेगी गाड़ी? एक मिनट एक मिनट एक मिनट, इधर आओ। जिन लोगों ने तुझे 10-20 रुपए बाले जी ब्रह्मा नाम के नाम पे दिया, उनके घर में दुआ कैसे की? जिन्होंने तुझे नहीं दिया, जो तुझे 10-20 रुपए महाराज के नाम पे देगा, कैसे चलेगी? ओ भाई कितना खुश हो गया, और भाई कितना राजी हो गया। ये बताओ, इन लोगों को इतना खेल काय के लिए बताया? इस पेट के ओए, जो तुझे 10-20 रुपए बाबा के नाम पे देगा, हेलो कैसे हेलो? 3 बोलने पे इसका खेल समाप्त हो जाएगा। ओ भाई ताली बजाओ, निशाना लगेगा। ताली बजाओ। शनि देवल वाला सीन, कदर फिल्म वाला, निशाना लगा के आगे बढ़ो, आगे बढ़ो। दुश्मन ने गोली चलाई, जान कैसे बचाई? और खेल काय के लिए यार? जो 10-20 रुपए देगा, हेलो कैसे? भाई जानवर से लड़ा देगा भाई। जानवर से लड़ लेगा भाई, लड़ लेगा। जानवर से लड़ लेगा। मैं दिखला दूं जानवर? दिखलाओ। सारे